बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं और आप देख रहे हैं काका खी व्लॉग। तमाम 18 साल से कम और गैर मुतालिका अफराद इन चीज़ों का शौक न करें क्योंकि आपकी जान के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ज़ेगाना PX9 जनरेशन 3 केरी एक खूबसूरत कॉम्पैक्ट साइज पिस्टल है 9mm कैलिबर में, इसके अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। अच्छा, पिस्टल जो है ये तकरीबन जब आप बक्स ओपन कर लेते हैं तो पिस्टल की लुक कुछ इस तरह आपको देखने को मिल जाती है। इसमें आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है और एक कंपनी की तरफ से आपको होस्टर दिया गया है। 2 अदद बैक हैंड स्ट्रैप आपको मिल जाते हैं। जो है MOS ऑप्शन की पतरी वगैरह आपको मिल जाती है, ठीक है। एक्सटेंडर ब्रेक जो है मैगजीन ग्रिप आपको मिल जाता है और लेफ़्ट साइड और राइट साइड पे जो है वो भी ग्रिप्स आपको मिल जाते हैं। 2 टाइप के तकरीबन ब्रशेस आपको मिल जाते हैं जो क्लीनिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हैं और 2 टाइप के 2 मैगजीन इसके साथ आपको मिलते हैं। तकरीबन कुछ 15 राउंड तक आप उसमें आसानी कैरी कर सकते हैं। मैगजीन में विंडो मिल जाती है जिसमें बुलेट का अंदाज़ा आसानी रखा जा सकता है। ऊपर का जो फॉलोवर है ये पॉलीमर का है और जो बेस प्लेट है ये भी पॉलीमर का है। अच्छा, कंपनी आपको इसके साथ एक क्विक लोडर भी फराम करती है, तो ये मैगजीन रिलोड करने में आपको काफ़ी आसानी फराम करती है। पिस्टल जो है इस तरह की खूबसूरत शेप में आपको मिल जाती है। फर्स्ट इंप्रेशन अगर आप देखें तो यहाँ आपको इस साइड पे आपको कुछ सीरियल नंबरिंग वगैरह आपको मिल जाती है और दूसरे साइड से अगर आप देखें तो यहाँ PX9 केरी इसका जो मॉडल है और वो लिखा हुआ आपको मिल जाता है। जनरेशन 3 था, PX9 3 लिख ली। हाँ, अच्छा, ओवरऑल फ्रेम की बात करें तो तकरीबन पॉलीमर का फ्रेम आपको मिल जाता है और यहाँ फ्रंट साइड पे रेल आपको मिल जाती है जो कि लेज़र लाइट या टार्च लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये जो बैक हैंड स्ट्रैप है दोनों लेफ़्ट राइट और जो बैक स्ट्रैप है ये बआसानी इसको चेंज किया जा सकता है और अपने ग्रिप को कंफर्टेबल बनाया जा सकता है। यहाँ का आपको जेट का बटन दिया गया है जिससे आप मैगजीन रिलीज़ कर सकते हैं। ये जो मैगजीन है इसमें भी तकरीबन 15 राउंड तक आप बआसानी कैरी कर सकते हैं। 9x19 कैलिबर की पिस्टल है जिसको 9mm के लाइसेंस पर बआसानी कैरी किया जा सकता है। अच्छा, पिस्टल में इंडिकेटर की बात करें तो इसका जो इजेक्टर है ये भी एक इंडिकेटर है। जब आप चैम्बर लोड कर लेते हैं तो ये बाहर की सतह पे आता है और यहाँ अगर आपको नज़र आ रहा है तो ये रेड डॉट आपको नज़र आ रहा होता है जो इंडिकेट करता है कि ये रेडी टू फायर पोजीशन पे है। दूसरा जो इंडिकेटर है इसमें फायर पिन इंडिकेटर है। जब आप इसको लोड कर लेते हैं तो यहाँ आपको रेड डॉट नज़र आता है जो आपको इंडिकेट करता है कि जो इसका फायर पिन है ये रेडी टू फायर पोजीशन पे है। काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ है। अगर आप इसको कैरी करते हैं कंसील कैरी के लिए भी बआसानी यूज़ किया जा सकता है। होम डिफेंस के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए बआसानी इसको रखा जा सकता है। डायमेंशन की बात करते हैं तो इसका जो बैरल लेंथ है तकरीबन 3.5 इंच तक इसका टोटल लेंथ बैरल लेंथ आपको मिल जाता है और इसका जो ओवरऑल लेंथ है तकरीबन 6.6 इंच तक इसका टोटल लेंथ आपको मिल जाता है। हाइट जो है तकरीबन 5.3 इंच तक आपको मिल जाता है और वजन जो है तकरीबन कुछ 734 ग्राम एक खाली मैगजीन के साथ इसका टोटल वजन आपको मिल जाता है। आजकल के मार्केट के हवाले से अगर इसकी प्राइस की बात करें तो तकरीबन 1,60,000 के बीच में से इसकी प्राइस आपको मिल सकती है। पिस्टल में अगर थंब सेफ्टी की बात करें तो इसमें आपको लेफ्ट टू राइट दोनों साइड से आप उसको थंब सेफ्टी आपको मिल जाता है। जब ये पोजीशन होता है तो ये रेडी फायर पोजीशन पे होता है। जब आप इसको ऊपर कर लेते हैं तो ये सेफ मोड पे कन्वर्ट हो जाता है। सेफ्टी इसकी आपको ट्रिगर सेफ्टी भी मिलती है बाय डिफ़ॉल्ट। जब आप इसको लोड कर लेते हैं तो अगर आप इसका जब तक आप इसका ट्रिगर नहीं दबा लेते तब तक इससे फायर होने का खतरा नहीं होता, यानी ये सेफ रहता है। अच्छा, इसमें कलर कम्बिनेशन आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। तो तकरीबन कुछ अभी जो अवेलेबल है मेरे पास तो ये ब्लैक कलर में है। ये अगर आप देखें तो ये ग्रीन टाइप का कलर आपको मिल जाता है और ये जो है खूबसूरत कुछ ग्रे या सिल्वर कलर का और ग्रीन कलर का कम्बिनेशन 2 टोन आपको मिल जाता है। तो तकरीबन कुछ 3 या 4 वेरिएंट बआसानी का आपको मार्केट में मिल सकती है और वेरिएंट के हिसाब से हो सकता है कि प्राइस चेंजेस आपको मिल सके। तो बाकी यूज़ जो है या जो इसकी एक्सेसरी है तकरीबन सबकी सेम होती है। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने के बाद वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा, कमेंट में अपने राय का इज़हार ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।